एक्सक्यूज मी, जी मैम। आप देसी हो? जी कहाँ तक पढ़े लिखे हो? मैडम मैं तो 5वीं तक पढ़ा लिखा हूँ। आप तो हिसाब ही नहीं लगा पाते होंगे। देखो मैडम, तुम शहर के लोग है ना, 1000-2000 का हिसाब कैलकुलेटर से लगाते हो। मैडम हम गांव के देसी बालक हैं, 1,00,000-2 लाख का हिसाब उंगलियों से कर देते हैं। और मैडम तुम तुम्हारे फैसले के लिए है ना कोर्ट के चक्कर काटते हो। मैडम हमारे गांव में बड़े बुजुर्ग चौतरा पे बैठ के फैसला कराते हैं।